टेंगड़ा यानी फुड़सी की सब्जी का इस्तेमाल करके हमने दाल भाजी और चीले तैयार कर लिए। यह जंगली सब्जी होने के कारण 2-3 बार पानी बदलकर अच्छी तरह से धोने के बाद में बारीक काट लिया। और जैसे हम दाल पालक बनाते वैसे ही पालक की जगह इस सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले सभी मसालों के साथ सब्जी को अच्छी तरह से पका ले और फिर उसमें उबली हुई चना दाल मिला ले। और दोस्तों, यह सब्जी चना दाल के साथ खाने में बहुत ही जबरदस्त लगती है। इस सब्जी को भिगे हुए चावल, हरी मिर्च, नमक और करी पत्तों के साथ बारीक पीस कर चीले भी बनाए जाते हैं। इस सब्जी में बेसन मिलाकर गर्मा गर्म पकोड़े और चावल का आटा मिलाकर बड़े भी बनाए जाते हैं।